जय बजरंगबली। दोस्तों अभी मैं आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर मैं जो बजरंगबली का जो मंदिर है यहाँ पर मैं अब लाया हूँ। नसीब ही अच्छा बोलूँगा कि मैं अभी रुका हुआ था मोटेरा स्टेडियम में और देखिए लाइट्स वगैरह भी ऑन कर दी गई है मोटेरा स्टेडियम की। हाय फ्रेंड्स, हाउ आर यू, वेलकम बैक टू माय चैनल चहल ऑफिशियल। और दोस्तों आज मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ कि मोटेरा स्टेडियम में नमस्ते ट्रम्प जो अभी पीछे प्रोग्राम हुआ था 24 फरवरी को, और उसके बाद अभी मोटेरा स्टेडियम में जो पेंडिंग काम है वो किस तरीके से बचे हुए हैं और वहाँ पर किस तरीके से काम हो रहा है वो आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ कि अभी जो काम हो रहे हैं मोटेरा स्टेडियम के बाहर में कैसे व्यू है, क्या वहाँ पर काम चल रहा है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में आप लोगों को वो सब कुछ मैं दिखाता हूँ और देखता हूँ अभी मोटेरा स्टेडियम में मैं कहाँ तक जा पाऊँगा, कितना अंदर जा पाऊँगा, कहाँ तक एंट्री रहेगी, क्योंकि अभी सिक्योरिटी वगैरह है ऑलरेडी। पहले क्या था, सिक्योरिटी नहीं थी तो मैं आराम से चला जाता था, लेकिन अभी सिक्योरिटी हर जगह पे है। तो मैं देख लेता हूँ कि मैं क्या इसमें डाटा रिकॉर्ड कर सकता हूँ, क्या आप लोगों तक डाटा पहुँचा सकता हूँ। और आप सभी लोगों ने भी काफ़ी मुझे कमेंट्स किया कि भैया आप नई वीडियो दिखाओ, मोटेरा स्टेडियम में क्या काम चल रहा है, कंस्ट्रक्शन कितना बचा है, कितना हो गया। तो चलिए इस वीडियो में दोस्तों आप लोगों को मैं सब कुछ दिखा रहा हूँ। और दोस्तों जो भी नए व्यूवर्स आए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और साथ में जो बेल आइकन उसको भी प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलता रहे। और दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर देना और कमेंट जरूर करना। तो चलिए अब देखते हैं मोटेरा स्टेडियम में जो भी अपडेट मेरे से होगा वो आप लोगों के लिए मैं कलेक्ट कर रहा हूँ और इस वीडियो में आप लोगों को दिखा रहा हूँ। तो चलिए दोस्तों आप लोग देख सकते हो सामने क्लब हाउस नज़र आ रहा है और यहाँ से ये जाली लगाई गई है, बहुत ही मोटी जाली है, इसको कोई क्रॉस भी नहीं कर सकता। काफ़ी हाइट भी इसकी काफ़ी अच्छी है। और ये पीछे जो कुछ एक बिल्डिंग ये बनी हुई है, इस बिल्डिंग का भी पता नहीं क्या पर्पज़ से यूज़ होगा। और ये पूरा का पूरा ग्राउंड है, तो यहाँ पर पार्किंग के लिए यूज़ में करेंगे या किस पर्पज़ से यूज़ करेंगे वो अभी मैं कुछ बता नहीं सकता, क्योंकि मैं और ये आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर ये रोड वगैरह को जो फाइनल टचअप देने का काम कर रहे हैं, क्योंकि जब बिजली वगैरह यहाँ पर डाल दी गई है, कहाँ पर कितनी टाइल लगानी है, कहाँ पर रोड बनाना है जो गाड़ियों के लिए रहे, तो ये सब स्पेस वगैरह यहाँ पर सेटअप किए जा रहे हैं। और ये रॉ मटेरियल काफ़ी कुछ है। और ये स्टेडियम का देखिए वहाँ पर भी आप लोगों को जाली नज़र आ रही होगी, क्योंकि स्टेडियम को पूरी तरीके से कवर्ड कर दिया जाएगा। काफ़ी लोगों का क्वेश्चन था कि यह स्टेडियम के अंदर कोई भी एंट्री कर सकता है, टेररिस्ट अटैक हो सकता है। तो दोस्तों जैसे ये 100% फाइनल रेडी होगा तो हर तरीके से कवर्ड होगा इसके अंदर, मतलब किसी भी कोई भी आउटसाइडर कहीं से भी एंट्री नहीं मार सकेगा। इस लेवल पे इसको कवर्ड किया जाएगा जाली वगैरह लगा करके। तो आप लोगों को देखिए यहाँ पर कैसे जो काम चल रहा है। कुछ लोगों का ये भी पॉइंट था दोस्तों कि हो सकता है कि नमस्ते ट्रम्प के बाद मोटेरा स्टेडियम में काम रुक जाएंगे। तो आप लोगों को मैं अपडेट देना चाहूँगा कि नमस्ते ट्रम्प के बाद में भी यहाँ पर कंटिन्यू काम चल रहा है, क्योंकि मेरे को स्टेडियम की लाइट वगैरह भी ऑन दिखाई देती है। तो कहीं से भी ऐसा डिले नहीं लग रहा, क्योंकि LNT को ये प्रोजेक्ट पूरा करना है, उसकी वर्ल्ड लेवल पर इसकी मार्केटिंग हुई है। तो डेफिनेटली LNT के लिए ये बहुत बड़ी जिम्मेवारी बन गई है। ये देखिए ये रोड की जो बाजू में है जो है, यहाँ पर भी ये लेबर काम कर रही है। ये टाइल्स वगैरह रखी हुई हैं, तो कहाँ पर कितने पोर्शन में टाइल्स लगानी है, कितने में जो रोड का जो पेंडिंग काम वो कंप्लीट करना है। तो कंटिन्यू यहाँ पर काम चल रहा है। और ये देखिए यहाँ से एक पिलर बनाया गया है, तो इसको भी अच्छा से डेकोरेट किया जाएगा। आगे क्या क्या डेकोरेशन रहेगा। और ये सामने आप लोगों को नज़र आ रही होंगी कि मोटेरा स्टेडियम की जो तस्वीरें बनाई गई हैं उनके बारे में डिटेल से दिखाया गया है, बताया भी गया है। तो वो चलिए क्या क्या है वहाँ पर वो आप लोगों को मैं वहाँ लेके चलता हूँ और दिखाता हूँ अच्छे से। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो ये मोटेरा स्टेडियम के बाहर यहाँ पर जो ये पिक्चर्स बनाई गई हैं, द वर्ल्ड लार्जेस्ट क्रिकेट स्टेडियम बिल्ड बाय LNT स्पेशलाइज्ड 30 मीटर वाइड रूफ कैनोपी ओवर द इंटायर स्टेडियम। तो यहाँ पर ये सब रिटर्न किया गया है, तो आप लोगों को मैं दिखाता हूँ बैक कैमरे से भी। और ये यहाँ पर बैक पिक्चर्स बड़ी बड़ी पिक्चर्स लगाई हैं, बड़ी प्यारा लग रहा है स्टेडियम यार। दोस्तों अभी मैं मोटेरा स्टेडियम में यहाँ पर अंदर के पोर्शन में आया हूँ, जहाँ पर काफ़ी कुछ काम चल रहा है। लेबर पीछे मेरे काम कर रही है और आप लोग देख सकते हो पूरा।
ये ऊपर का पोर्शन अभी यहाँ पर कलर वगैरह होना सब कुछ पेंडिंग है, बहुत सारा काम पेंडिंग बोलूँगा मैं, जैसे फिनिशिंग का ही बोलूँगे सब काम, जैसे फिनिशिंग का काफ़ी कुछ पेंडिंग है। बाहर भी काम चल रहा है जैसा कि आप लोगों ने देखा, और ये अंदर का पोर्शन में भी काम चल रहा है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो पीछे। तो चलिए मैं अभी बैक कैमरे से दिखाता हूँ आप लोगों को। देखिए दोस्तों, मैं अभी नीचे के पोर्शन में आ रहा हूँ, यहाँ पर जो ऊपर सीढ़ियाँ वगैरह लगी हुई हैं। तो चलिए अभी स्टेडियम का भी दिखा देते हैं आप लोगों को। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो कि पीछे मेरे मोटेरा स्टेडियम आप लोगों को नज़र आ ही रहा होगा। ये मैं इधर से थोड़ा आप लोगों को दिखा देता हूँ कि ये चेयर्स वगैरह सब नज़र आ रही हैं, जो कि आप लोगों ने मेरी पहले वीडियो में अच्छे से देखा है मोटेरा स्टेडियम का भी। बाकी अंदर दोस्तों मैं आते आते अंधेरा हो गया, और अंदर ग्रास वगैरह तो लगी नज़र आ रही है, लेकिन अंधेरा बहुत है यार। अच्छे से अंदर की वीडियो में आप लोगों को दिखा नहीं पाऊँगा कि किस तरीके से ग्रास लगी है, लेकिन फिर भी देखता हूँ क्या रिकॉर्ड हो पाता है मुझसे। तो चलिए दोस्तों, अभी हम चल रहे हैं मोटेरा स्टेडियम के अंदर, जहां पर ग्रास जो ग्राउंड वगैरह रेडी किया जा रहा है। तो ये एक चीज़ मैं बोलना चाहूँगा, और वो बता कि अंधेरा है अभी, मोटेरा स्टेडियम की लाइट ऑन नहीं, मेरे को अंदर आते आते अंधेरा हो ही गया, लेकिन हल्का हल्का आप लोगों को नज़र आ रहा होगा। फिर भी मैं कोशिश करूँगा कि आप लोगों को ग्रास वगैरह दिखाई दे जाए। पीछे पानी वगैरह दिया जा रहा है ग्राउंड के अंदर, और लेबर भी कंटिन्यू वहाँ पर काम कर रही है। आप लोगों को हल्की शाइनिंग नज़र आ रही होगी, तो वहाँ पर पीछे जो है देखो पानी वो नज़र आ रहा होगा थोड़ा थोड़ा, और अंदर जो है काफ़ी बंदे भी थे, वो थोड़ा सा नज़र नहीं आ रहे वीडियो के अंदर। एक्चुअली मोबाइल से ही मैं रिकॉर्डिंग करता हूँ तो भी है, लेकिन मैं फिर भी कुछ ना कुछ दिमाग लगा रहा हूँ कि आप लोगों को अच्छे से दिखा। इसको देखिए, वहाँ से आप लोगों को नज़र आ रहा है कि पानी के फवारे चल रहे हैं कंटिन्यू, उधर भी पानी चल रहा है, और पूरे ग्राउंड के अंदर जो ग्रास लगा दी गई है, ग्रास वो उग रही है, बढ़ रही है। और ये यहाँ पर जो क्लब हाउस वगैरह, जैसे कि आप लोगों ने मेरी पहली वीडियो में देखा ही था, इसके अंदर का मैं पोर्सन आप लोगों को ऑलरेडी मैं दिखा ही चुका हूँ। चेयर्स वगैरह सब चीज़ें, वो लाइट वगैरह तो ऑलरेडी आप छत वगैरह रूफ है सब चीज़ें देख ही चुके हो। हर चीज़ की मेरी वीडियो से आप लोगों को नॉलेज मिली चुकी है। जो भी नए व्यूअर्स और मेरे वीडियोज़ पर, मेरे चैनल पर जाकर के मोटेरा स्टेडियम की सभी वीडियोज़, सभी तरीके की जानकारी आप लोग देख सकते हो। चेयर्स वगैरह कैसी हैं, क्या है, उनके बारे में डिटेल्स वगैरह से भी मैंने सब कुछ बताया हुआ है। चलिए आप लोगों को अब मैं थोड़ा सा ग्रास हो नज़दीक से दिखाने की कोशिश करता हूँ। एक अलग तरीके से मैंने कोशिश की आप लोगों के लिए। ये देखिए, थोड़ा सा मैंने मोबाइल की टॉर्च है जैसे, उसको लाइट ऑन करके मैं आप लोगों को दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि यहाँ पर जो ग्रास है वो आप लोगों को नज़र आ ही रही है। पानी वगैरह भी दिया हुआ नज़र आ रहा है थोड़ा सा, और ये थोड़ा सा आगे का ही पोर्शन, लेकिन वही है कि मोबाइल की लाइट भी कहाँ तक जाएगी, इससे ज़्यादा दूर तो वो भी नहीं जा सकती, लेकिन यहाँ की ग्रास नज़र आ रही है। और ये देखिए, मैंने एक अलग तरीके से फ़ोटो खींचने की कोशिश की थी, तो उसमें ये हरियाली जो नज़र आ रही है, ये ग्रास का ही इस तरीके का इम्पैक्ट आया उसके अंदर। तो ये आप लोगों को नज़र आ ही रहा है दोस्तों। और ग्रास का काम है जो ऑलमोस्ट कंप्लीट ये माना जाएगा, बस ये फिनिशिंग दे रहे हैं, पानी वगैरह उसको दे दिया जाएगा। उसके बाद जैसे ही ग्रास अभी बढ़ जाएगी 10 से 15 दिन के अंदर, तो उसको फिर जो कलर, जिस तरीके से जो कटिंग करनी ग्रास की, जो डिज़ाइन होता है ग्राउंड का, उस तरीके से उसको सेट कर दिया जाएगा। तो ये भी जल्दी हो जाएगा, क्योंकि 10-15 दिन के अंदर ग्रास है वो उग जाएगी। उसमें इंप्रूवमेंट ऑटोमेटिकली आपको हमें देखने को मिलेगा। जब भी मैं नेक्स्ट टाइम आऊँगा यहाँ पर, तो वो सब वीडियो भी अच्छे से डाटा जो बना करके लाऊंगा। हाँ, लेकिन अभी ग्रास के वगैरह है वो सेटअप की जा रही है। तो दोस्तों, जो ग्रास वगैरह है उसमें पानी डाला जा रहा है, वहाँ पर आप लोगों को अच्छे से दिखाई तो नहीं दे रहा होगा, लेकिन मैं अभी देख रहा हूँ यहाँ से मुझे जो विजुअली नज़र आ रहा है अच्छे से। तो पानी वगैरह डाल रहे हैं, ग्रास पूरे में लगाई गई है, काम चल रहा है। और आप लोगों को आवाज़ भी सुनाई दे रही होगी कि जो ऊपर मशीनों की आवाज़ आ रही है, मतलब ये यहाँ पर ऊपर जो काम पेंडिंग है वो काम चल रहे हैं। तो स्टेडियम फिनिशिंग स्टेज पर कम्प्लीटली रेडी हो रहा है। तो देखते हैं ये कब तक जो मैच स्टार्टिंग का जो अपडेट ऑलरेडी आया कि 26 मार्च से यहाँ पर मैच होने हैं जो इंडियन वुमेन सीनियर्स के, तो वो भी अपडेट अच्छे से कंफर्म करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि न्यूज़ वगैरह में तो डाटा ही जाता है। और स्टेडियम में ऑलमोस्ट रेडी है, बस फिनिशिंग स्टेज पर जो रेडी होने का काम है वो अभी चल रहा है। तो देख लेते हैं दोस्तों कि 100% फाइनल कब तक होगा। वो मैं गुजरात क्रिकेट एसोसिएशन और LNT वालों से भी कंफर्म करने की कोशिश करूँगा कि मुझे एग्जैक्ट डाटा मिल जाए कि वो कब तक कंप्लीट होगा। तो चलिए दोस्तों, और भी मैं इस वीडियो में मोटेरा स्टेडियम का व्यू आप लोगों को दिखाता हूँ। तो दोस्तों,
जैसे कि आप लोग मेरी फ़ोटो देख ही रहे हो कि पीछे ग्रास वगैरह भी अच्छे से नज़र आ रही है। फ़ोटोज़ मैंने वहाँ पर कोशिश की थी कि भाई मोटेरा स्टेडियम में जाए तो फ़ोटोज़ वगैरह ले लेता हूँ, क्योंकि दोबारा पता नहीं कब राउंड होगा, कैसे जाएँगे वो कोई अपडेट है नहीं। और ये देखिए मैं आप लोगों को बाहर के फ़ोटोज़ दिखा रहा हूँ, जो दूसरी साइड से व्यू है, वहाँ के भी मैं इसलिए फ़ोटोज़ दिखा रहा हूँ अभी आप लोगों को, क्योंकि जो मैंने फ़ोटोज़ लिए थे और इस पार्ट को मैं यहीं पर ख़त्म कर रहा हूँ। नेक्स्ट जो पार्ट रहेगा उसके अंदर ये जो आप लोगों को फ़ोटो नज़र आ रहे हैं और जो ग्रास है, क्योंकि मोटेरा स्टेडियम की वो लाइट ऑन हो गई थी। मैं बाद में जब मोटेरा स्टेडियम के बाहर की साइड घूम रहा था तो मोटेरा स्टेडियम की लाइट अंदर की ऑन कर दी थी, तो मैं तुरंत अंदर गया और ये सो आप लोगों को दिखाई दे रहा है दूर से ग्रास, तो इसकी भी मैंने वीडियो बनाई हुई है, वो मैं नेक्स्ट पार्ट के अंदर आप लोगों को अपलोड करके दिखाऊंगा। और ये जो क्लब हाउस है उसका भी मैं वीडियो दिखाऊंगा आप लोगों को। तो दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना और जो भी नए व्यूअर्स चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। बाय बाय दोस्तों, टेक केयर, एंजॉय।